श्री शिवाय नमस्तु भी हम दोस्तों दो मई को मंगलवार के दिन पुझज गुरुजी पंडित प्रदीब जी मिश्रा का सबसे विशेश उपईाज की इस वीटियो में हम जानने वाले हैं विशेश जोड़दार उपाय आज की इस वीडियो में जानेंगे किस प्रकार से करना है कैसे करना है आई ये वीडियो शुरू करते हैं जान लेते हैं पुझ्य गुरू जी पंडित प्रदीब जी मिश्रा का इस वेशाग मास की दुआदशी तिथी का उपाय किस प्रकार से क आपके परिवार जन के या फिर आपके जीवन में बहुत ही अधिक समस्या के बीच मैं आप सुप्त चुके हैं और लगातार समस्या खड़ी हो रही है और अगर आप इससे परिशान हो चुके हैं तो यह चोटा सा उपह इस्तिथी की महत्वता को समस्ते हुए पूरी शुद् इस्तिति का महत्व समझते हुए आपको प्राप्त होगी बस आपको यह चोटा सा उपाय थोड़ा सा समय निकाल कर कर लेना है हाली में चल रही कता के दोरान मिश्रा जी ने यह उपाय बताया है शुरू करते हैं वीडियो अगर आप मेरी आवाज पहली बार सुन रहे हैं अगर नहीं है तो आप बाजार से साथ बिना खंडित इलाइची मंगवा लीजिएगा साथ में एक शुद्द लोटा जल आपको लेना है यह साथ इलाइची एक शुद्द लोटा जल लेकर किसी भी नजदी की शीमंदीर में पहुँच जाएगा देगे किसी भी नजदी की शीमंदीर में जाने के बाद सबसे पूर्व जो साथ इलाइची आप अपने साथ लेकर आएं हैं आपकी जो भी समस्या हैं कुछ इसी प्रकार से आपको यह साथ इलाइची शीवलिंग के उपर इस प्रकार से अरपित करनी है सबसे पूर्व पह गनेज जी वाले इस्तान पर एक कार्ती के वाले इस्तान पर और एक आखरी जो इलाइची आप अर्पित करेंगे वह नंदी महाराच के चरणों में अर्पित करेंगे उससे पहले आपको माताशुक सुंद्री वाले इस्तान पर एक इलाइची कुछ उसी प्रकार से अर्पित करनी है जिस प्रकार से आपने बाकी इलाइची अर्पित करी है ओम नमच श्रीशिवाई नमस्तु भी हम बंतर का जब करते हुए अपनी नाम और गोतर बोल कर अपनी समस्या को बताते हुए महादेव को यह साथ इलाइची अलग-अलग इसतानों पर अर्पित कर दीजिएग इतना करने के बाद शुद्द लोटा जले कर बिलकुल पतली धार से शिव जी को जलर पित करिएगा विदी वद्रूप से ओम नमच श्रीशिवाई नमस्तु भी हम बंतर का जब करते हुए इतना करने के बाद जो समस्या आपकी है जो ज़्यादातर आपको परिशान करती ह तो उस समस्या के बारे में नंदी महराच के कानों में भी कह देना है क्योंकि नंदी महराच के कानों में कही गई बात महादेव तक जरूर पहुचती है और आपकी सारी समस्या महादेव बबामहाकाल दूर करेंगे तो यह चोटा सा उपाय स्तिती की महतवता को समस्ते झाल झाल झाल